हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ आलिया। वेलकम टू माय किचन फूड बस। और मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ हमारा एक खास वीडियो जिसका नाम है चिकन टिकिया। तो ये इससे बनाना बहुत ही इजी है और ये बहुत ही इजी वे में बनाया जा सकता है। तो आइए हम बताते हैं कि इसे बनाने के लिए हम क्या क्या यूज़ करेंगे। तो हमने यहाँ पे चिकन लिया है, जो मैंने 250 ग्राम चिकन लिया है। और यहाँ पे हमने चने की दाल ली है, जो हमने हाफ कप यूज़ किया है। हाफ कप से हम थोड़ा कम ही यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। उसके बाद हमने ये प्याज, इसको हमने फाइनली चॉप कर लिया है। और ये हमने एक लेमन का जूस लिया है, जिस लेमन को हमने इसका जूस निकाल लिया है। यहाँ पर हमने लिया है मैंने 3-4 हरी मिर्च को मैंने फाइनली चॉप कर लिया है। ये हमने हरा धनिया लिया है। ये हमने अदरक लिया है। ये आपका ऑप्शनल है, आप चाहें तो यूज़ करें, आप चाहें तो यूज़ ना भी कर सकते हैं। यहाँ पे हमने लिया है लहसुन के मैंने 10-12 कलियां ली हैं। यहाँ पे मैंने सूखी लाल मिर्च 3 पीस लिया है। अगर आप कम तीखा चाहें तो आप लाल मिर्च का यूज़ कम करें। यहाँ पे नमक लिया हमने, वो हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे। ये हमने गरम मसाला लिया है, यानी सूखा मसाला। ये देखिए, ये हमने काली इलायची ली है 1 पीस। ये हमने यहाँ पे दालचीनी लिया है 1 टुकड़ा। और ये हम 20 दाने हमने काली मिर्च के लिए हैं। हमने यहाँ पे 4 पीस जो है लौंग का लिया है। आइए अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले ये चिकन मैंने पहले से ही अच्छे से धो लिया था। और ये चना दाल, इसे भी मैंने पहले से अच्छे से धो लिया था। तो चना दाल में और ये चिकन में हम चना दाल ऐड कर देंगे। ये हम चना दाल हमेशा याद रखें, आपका चना दाल बहुत ज्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपकी जो टिक्किया है वो टूटने लगेगी। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ये इंग्रेडिएंट्स। ये गरम मसाला, ये हम इसमें डाल देंगे। उसके बाद ये सूखी लाल मिर्च हमने रखी थी, ये हम इसमें डाल देंगे। और लहसुन की कलियां, ये जो हमने रखी थी, ये भी हम इसमें डाल देंगे। अदरक, जैसा कि हमने बताया था, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो यूज करें, आप चाहे तो नहीं यूज करें। ये हम इसमें डाल देंगे। उसके बाद नमक हम थोड़ा सा नमक डालेंगे ताकि ये जल्दी से पके। ये हम डाल के अब हम इसमें डालेंगे हाफ कप पानी। ये हाफ कप पानी हम इसमें ऐड कर देंगे। लगभग 1 कप पानी आप यूज कर लें, हाफ कप नहीं तो 1 कप। हमारा चना दाल जो है वो जलना नहीं चाहिए। अब हम इसे डाल देंगे कुकर में डाल के हम इसे कम से कम 4 सीटी आने तक हम इसे पकाएंगे, यानी हम इसे मीडियम आंच पे पकाना है हमें। और याद रखिए, देखिए हमारी चिकन के जो पीसेस है वो इतने बड़े बड़े हैं, हमें चिकन के पीसेस को छोटा नहीं करना है, क्योंकि हमें चिकन को भी अच्छे से पकाना है। और ये दाल भी अच्छे से पक जानी चाहिए, क्योंकि दाल को हमने पहले से भिगोकर नहीं रखा था। और दाल को पहले से भिगो के रखना भी नहीं चाहिए। हमने दाल अभी तुरंत डाला है तो दाल को पकने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए हम इसे मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। और इसमें हमने 1 कप पानी डाल दिया है। तो आइए इसे हम कुकर में पका लेते हैं। उसके बाद हम इसे फिर से प्लेट में निकाल के ठंडा करेंगे। तो आप 4 स्टीम आने तक इसे हम मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। अभी हमने बचा के रखा है हरी मिर्च, धनिया और नमक और वो प्याज और लेमन जूस, ये हमने बचा के रखा है। याद रखिए दोस्तों, आप जब चिकन को पकाएं कुकर में डाल के 3 स्टीम आने तक आप उसे पकाएंगे, तो अगर आपको ऐसा लगता है कि मीडियम फ्लेम पे अगर 1 कप पानी कम है, तो आप उसमें थोड़ा ज्यादा पानी ऐड कर सकते हैं। बस आपका पानी बचना नहीं चाहिए, वो बस पक जाना चाहिए अच्छे से, उसका पानी रहना नहीं चाहिए। तो मैं अब उसे 3 स्टीम आने तक पकने देती हूँ। उसके बाद मैं उसे प्लेट में निकाल कर कुछ देर के लिए ठंडा करूंगी। देखिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से पक गई है। देखिए हमारा चिकन जो है ऐसे पक चुका है अच्छे से। हमारी लहसुन है वो भी पक चुकी है अच्छे से। दाल है वो भी अच्छे से पक चुका है। याद रखिए फ्रेंड, हमें इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं बचाना है। अगर बाई चांस आपका थोड़ा बहुत पानी बच भी जाता है, तो हम इसे पीसते टाइम उसी पानी का यूज कर लेंगे थोड़ा मॉइस्चर के लिए। तो अब ये ठंडा हो चुका है बिल्कुल भी। अब हम इसे बारीक पीस लेंगे। तो मिक्सर में डाल के अब इसे बारीक पीस लें। हम फिर से बता देते हैं, हमने इसे 4 स्टीम आने तक हमने इसे कुकर में मीडियम फ्लेम पे हमने 1 कप पानी डाल के इसे अच्छे से पका लिया है। अब हम इसे ठंडा कर चुके हैं। उसके बाद हम इसे
अब मिक्सर में पीसना है। ये देखिए हमारे जो ये थे वो अच्छे से पीस गए हैं। मैंने इसे अच्छे से देखिए इसे पीस लिया है। इसे हमने बारीक पीसा है। अगर हमें पानी का यूज अगर देखें कि मॉइस्चर कम हो रहा है तो हल्के से पानी का यूज इसमें कर सकते हैं। और याद रहे आप थोड़े ही पानी का यूज करें, ज्यादा पानी का यूज ना करें। तो अब हमने जो यहाँ पे प्याज चॉप करके रखा था हम इसमें डाल देंगे। हमने यहाँ पे एक मीडियम साइज प्याज को हमने चॉप किया है। हमने हरी मिर्च रखी थी वो हम डाल देंगे। हमने हरा धनिया काट के रखा था वो हम डाल देंगे। नमक हमने पहले भी डाला था, इसलिए अब आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली अब आप इसमें नमक डालें। एक नींबू का जूस, एक लेमन जूस मैंने पहले से निकाल के रखा था वो हम इसमें डाल देंगे। अगर आप तीखा और ज्यादा खाना पसंद है आपको तो आप ऊपर से थोड़ा और लाल मिर्च डाल सकती हैं। अब हम इन सारे को मिक्स कर लेंगे। अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे। तो देखिए फ्रेंड हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम बनाएंगे इसकी टिक्किया। हम अब इसकी टिक्किया बनाएंगे। एक हाथ का चाहे तो एक हाथ का यूज करें, दो हाथ का चाहे दो हाथ का यूज करें। इसे हम इस तरह से बना के ये सारी टिक्कियाँ हम बना के हम रख लेंगे। हमने इसे बना लिया है। देखिए इस तरीके से हमने इसे बना के तैयार कर लिया है। अब इसे करेंगे हम फ्राई। तो आइए इसे अब हम फ्राई करते हैं। ये लिया है हमने फ्राई पैन। अब इसे हमें हाई फ्लेम पे गर्म करने ला है। इसे एकदम हाई फ्लेम पे हमें गर्म करना है। अभी गर्म हो चुकी है। अब इसका फ्लेम हम मीडियम कर देंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो इसे फ्राई करने के लिए आप बटर का यूज कर सकते हैं। आप इसमें मस्टर्ड ऑयल का यूज कर सकते हैं। देखिए हम इस तरह से इससे हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें टिक्किया डाल देंगे। पक रही है। हमारा फ्लेम जो है वो मीडियम ही रहना चाहिए। हम इसे बहुत हाई फ्लेम पे नहीं फ्राई करने वाले हैं। अब इसे हम एक तरफ से सिकने देते हैं, फिर हम इसे जो है पलटी करेंगे। हमारी टिक्किया जो पक रही है, याद रहे हमें इसमें दाल का यूज उसी अकॉर्डिंग करना है जिस अकॉर्डिंग हमारा चिकन जितना है उतना ही हमें यूज करना है। दाल अगर इसमें ज्यादा डल जाएगा तो आपकी टिक्किया जो है ये बिखर जाएगी। चीजें ये छोटी छोटी चीजें ही हैं जो हमारे खाने को ज्यादा टेस्टी बनाती हैं। अगर ये बन जाए तो हम इसे सिंपल खाने पे खा सकते हैं, जैसे हम इसे दाल चावल पे खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी होती है और बहुत ही इजीली बन जाती है। तो इसे हम पकने देंगे। हमारी टिक्किया जो है एक साइड से पक चुकी है और इसे हम दूसरी साइड में पलटी करेंगे। हम सारी टिक्कियों को अपनी दूसरी साइड। देखिए हमारे ये जो टिक्किया है वो ब्राउन हो रहे हैं। हम इसे मीडियम फ्लेम तक पर दोनों साइड से हमें इसी तरह से ब्राउन करना है। तो हम इसे मीडियम फ्लेम पे ही इसे पकने देंगे और इसे हम दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन करके फिर हम इसकी प्लेटिंग करेंगे। हमारी टिक्कियाँ सिक रही हैं। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से ये सिक रही है और कितनी परफेक्ट, कितनी खूबसूरत लग रही हैं। हमारी टिक्कियाँ बिखरी भी नहीं है। देखिए हमारी जो ये टिक्कियाँ है वो अच्छे से एकदम पक चुकी है। अब हम कर लेते हैं। देखिए हमने कर ली इसकी प्लेटिंग। ये काफी खूबसूरत और डिलीशियस लग रही है। ये चारों तरफ से पक गई है, सिक गई है और ये बहुत ही खूबसूरत लग रही है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और इसे दाल चावल के साथ आप खा सकते हैं। थैंक यू सो मच। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। थैंक यू सो मच।